इसमें जो है वाइब्रेशन का साउंड आ रहा अपने को, एसी जो है ऑन करते ही धड़ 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 मार ले रहा। तो अपने कई भाई आके चेक कर लिए, प्रॉब्लम सॉल्व हुआ। इसमें है प्रॉब्लम यहाँ पे ब्लोअर का जो है डैमेज है, ब्लोअर टूटा हुआ है, दिख रहा है यहाँ पे, जिसकी वजह से जो है अपने को एसी में साउंड आ रहा। वो कैसा आ रहा देखो एक बार, एसी ऑन करा मैं, पूरा ब्लोअर अच्छा है एकदम। वो एक टूटे हुआ है जिसकी वजह से अनबैलेंसिंग होके, अब वो एक भी अगर गाड़ी टूट गई समझो तो वैसा ही होता, देख सकते कुछ इस तरह का हल्का वाइब्रेशन है, लेकिन ये रूम खाली रहने की वजह से वाइब्रेशन का साउंड ज़्यादा आ रहा। तो वही है, ब्लोअर वहाँ पे डैमेज है, ब्लोअर टूटा है, इस वजह से जो है साउंड आ रहा। और आप लोगों को मतलब थोड़ा नए नए जो टेक्नीशियंस है उन लोगों को थोड़ा सा शक होता, अरे ऐसा कैसा हो सकता, एक जो है थोड़ा सा जो है अपने को डैमेज रहे तो साउंड कैसा आता बोल के। तो देखो इसके अंदर जो है अपने को ब्लोअर बैलेंसिंग करने के वास्ते छोटे छोटे क्लिप्स लगाते। ये जो है ना, ये बैलेंसिंग क्लिप है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, ठीक है, ये बारीक बारीक क्लिप्स रहते। तो वैसे ही है, अगर एक टूट गया अपने को बोले तो एयर अनबैलेंसिंग होके साउंड आता है इस तरह का।